हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। मैं नीरज कुमार मेघवाल जो राजस्थान के अलवर डिस्ट्रिक्ट से। मैं आपको सामान्य विज्ञान के जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे सामान्य विज्ञान के हर एग्ज़ाम में रेलवे, राजस्थान पुलिस, दिल्ली पुलिस और भी डीआरडीओ जो भी एग्ज़ाम है जो सरकारी नौकरी के लिए जो अपन अप्लाई करते हैं क्वेश्चन, इसी प्रकार हम आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको ज़रूर बताए जाते हैं। क्योंकि इसमें सामान्य विज्ञान में जैसे राजस्थान पुलिस हो, इसमें भी कम से कम 3-4 क्वेश्चन आते हैं। और रेलवे में तो बहुत क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, जो ये आते हैं जो राजस्थान पुलिस, रेलवे, एनटीपीसी हुआ, ग्रुप डी हुआ, जो भी एग्ज़ाम है, इसकी तैयारी करने के लिए हमारे पास सामान्य विज्ञान के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। देखो, हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है कि हमारे जो नोट्स हैं, जो कोचिंग के होते हैं, हमारी कोचिंग के जो क्वेश्चन हम आपको, जो हैंड राइटिंग जो द्वारा लिखे गए जो क्वेश्चन है, हम आपको सारे क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे और आपको गौर से पढ़ना है। देखो, गौर से जो क्वेश्चन आप ईमानदारी से पढ़ोगे, आप ऐसे नहीं जैसे चलता रहा, इस आपने स्किप किया तो स्किप करते हो तो आप तुरंत समझो कि आपने खाना पूर्ति कर। देखो, आप इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए जा रहे हैं। देखते हैं, अब चलते हैं हम हमारी क्वेश्चनों के ऊपर। इसी प्रकार हम नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आ जाता है। इसी प्रकार हम देखते हैं। देखो, ये हमारे साइंस के क्वेश्चन आ जाते हैं। देखो, मेरे द्वारा लिखे गए क्वेश्चन है ये हमारे पास ये क्वेश्चन है साइंस के। साइंस में हम आपको सबसे पहले फिजिक्स पढ़ाएंगे। फिजिक्स में देखो क्या लिख रहा है, सबसे पहले गौर से देखो। साउंड बॉक्स का दूसरा नाम ले लार्ज एक्स होता है। जैसे साउंड बॉक्स होता है, उसका दूसरा नाम है लार्ज बॉक्स होता है। देखो, ट्रांसड्यूसर क्या होता है? ट्रांसड्यूसर एक ऐसी मशीनरी है जो एक प्रकार की एनर्जी को दूसरे प्रकार की एनर्जी में बदल देती है। जैसे हमारे पास मोटर है। मोटर क्या होगा? एक एनर्जी क्या क्या हमारे पास मोटर, जैसे हम उन लगाएंगे, इसमें क्या है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। जैसे हम उसे विद्युत देंगे, मोटर क्या करेगी, फिर आपस में घूमेगी। घूमेगी तो किस में हो गया? मैकेनिकल एनर्जी। यानी एक प्रकार की एनर्जी को दूसरी प्रकार की एनर्जी में बदलने के लिए हमें क्या करते हैं, उसे अपन ट्रांसड्यूसर कहते हैं। ट्रांसड्यूसर मतलब ट्रांसफ़र करना। जैसे मोटर हो गई, जो विद्युत ऊर्जा को किसमें बदल दिया? यांत्रिक ऊर्जा में। इसी प्रकार जनरेटर हो जाता है हमारे पास। जनरेटर क्या होता है? जनरेटर में देखो मैकेनिकल एनर्जी होती है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करता है। जनरेटर भी होता है, जैसे अपन मैकेनिकल हाथ से चलाते हैं, हाथ से चलाते हैं तो मैकेनिकल एनर्जी हो गई। इसी प्रकार मैकेनिकल से हाथ से स्टार्ट कर देते हैं, मैकेनिकल जैसे हमें प्राप्त होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी। जैसे जनरेटर देखते हैं शादी ब्याहों में लगे रहते हैं, जैसे ट्रैक्टर लगा देते हैं, अपन घूमता रहता है, मैकेनिकल एनर्जी होती है। और जो हमें लाइट जो टेंटों में लगी रहती है, उसे हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी कहते हैं, एनर्जी यानी ऊर्जा। इसी प्रकार फिर हमारे पास माइक होता है। ये माइक क्या होता है? माइक जैसे अपनी शादी प्रोग्रामों मेलों में जैसे हाथ में लेके नहीं रहते, माइक जैसे साउंड एनर्जी होती है। जैसे हम बोलेंगे तो किस में बदल गए? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज हो जाएगा। यानी ध्वनि ऊर्जा को, यानी विद्युत ऊर्जा में चेंज करने के लिए किसे कहते हैं, यानी चेंज करना क्या होता है? माइक। इसी प्रकार हमारे पास लाउड स्पीकर होता है। लाउड स्पीकर क्या होता है? देखो गाइस, साउंड लाउड स्पीकर ये होता है, जैसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है हमारे पास, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को अपन किस में चेंज कर देते हैं? साउंड एनर्जी में। जैसे इलेक्ट्रिकल यानी लाउड स्पीकर अपने मोबाइल में हुआ, जैसे इसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी आई और हमें तेज़ आवाज़ मिलना, यानी साउंड एनर्जी का। जो विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक क्या होता है? चांदी होता है। जैसे हमारे पास ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, यदि हमारे पास चांदी नहीं दी हो और हमारे पास सोना दे दिया जाए तो क्या होगा? सोना क्या है? भंगूर होता है, इसलिए अपन कहाँ यूज़ नहीं करते। लेकिन विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक क्या होता है? चांदी होता है। देखते बड़े बड़े विभागों में, बिजली विभागों में ये चांदी के तार लगाए जाते नहीं, क्योंकि इसमें तांबे के लगाए जाते हैं। देखिए, दूसरे नंबर पर क्या है? तांबा। तीसरे नंबर पर क्या है? एल्यूमिनियम। इसी प्रकार हम किसी भी मशीनरी को घूमने के लिए गति को आरपीएम टैकामीटर से नापा जाता है। जैसे आपने इसे रूट पर मिनट, इसमें क्या होता है? ये इसकी फुल फॉर्म आरपीएम में। जैसे मशीनें घूमेगी तो रोटेट करेगी, घूर्णन होगा तो इसमें क्या, एक चक्कर को अपन कहते हैं आरपीएम में मापा जाता है। इसी प्रकार पेड़ का भोजन पत्ते बनाते हैं और पत्तों में क्लोरोफास्ट होता है। क्लोरोफास्ट को तोड़ने पर उसमें क्लोरोफिल निकलता है, क्योंकि पेड़ का भोजन होते हैं, पत्ते बनते हैं, उस पत्तों में क्लोरोफास्ट होता है। जैसे अपन देखते हैं हरी सब्जी, जैसे कई बार कुत्ते भी कोई बीमारी हो जाती है तो वो क्या कहता है, तुरंत आप हरी चीज़ खाने लग जाता है। इसमें क्या होता है? क्लोरोफास्ट होता है। क्लोरोप्लास्ट को अपन तोड़ने को क्लोरोकिल निकालते हैं। इसी प्रकार पौधों में भी क्लोरोफास्ट सोलर ऊर्जा को कोटिंग करते हैं। इसी प्रकार ये रासायनिक ऊर्जा में बदल देता है। जैसे पौधा क्या होता है? अपने प्रकाश से ऊर्जा मिलेगी, इसे केमिकल एनर्जी में यानी रासायनिक ऊर्जा में बदल देता है।
इसी प्रकार ये सौर ऊर्जा होती है। अनुदैर्ध्य देखो, अनुदैर्ध्य क्या है, 0 डिग्री का एंगल बनाता है। अनुदैर्ध्य यानी इसे क्या होता है, 0 डिग्री का एंगल बनाता है। अब देखो इस साउंड होता है, साउंड साउंड क्या होता है, साउंड एक प्रकार का लेजिटिंग एनर्जी होता है जो हमारे एनर्जी को 20 से 20,000 किलो तक की साउंड को सुन सकते हैं। साउंड एक प्रकार की क्या है, जो एनर्जी होती है, इसी जो हमारे एरर होते हैं, जो 20 जो ईयर कान होते हैं, जो कान को क्या करता है 20 से 20,000 हर्ट्ज तक की साउंड को सुन सकता है कान की। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, बताओ कि निम्न में से मानव कितने हर्ट्ज तक की आवृत्ति सुन सकता है। आप बताओगे 20 से 20,000 हर्ट्ज। इसी प्रकार आप कुत्ते कुत्ते क्या होता है, जिस कुत्ते होते हैं जो ये जानवर होते हैं कुत्ते, इसमें क्या होगा 10 से 50 किलो हर्ट्ज की साउंड को सुन सकता है, यानी 20,000 से अधिक की किलो हर्ट्ज की कौन सुन सकता है, कुत्ते। इनकी क्षमता होती है। इसी प्रकार देखो इसमें दे रखा है सबसे अधिक कंडक्टर यानी सुचालक चांदी का होता है, फिर दूसरे नंबर पर कॉपर का होता है, तीसरे नंबर पर एल्युमिनियम का होता है। इसी प्रकार हम ये सुन सकते हैं। इसी प्रकार देखिए तारों का बाहरी आवरण पीवीसी या एक्सपीएल का बना होता है। जैसे तारों का जो बाहरी आवरण होता है पीवीसी, जैसे हम देखते हैं तारों का, जैसे ये तार होते हैं हमारे पास, ये जो जैसे भले ही कुचालक, कॉपर, एल्युमिनियम, ये तीनों क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, आपसे पूछ लिया जाए चांदी आपको ऑप्शन ना दे दिया जाए, कॉपर दे दिया जाए, तो आप क्या करोगे, कॉपर दे दिया जाए तो आपको कॉपर का। तारों का बाहरी आवरण पीवीसी से बना होता है, जैसे पॉलीवाइनिल क्लोराइड होता है। पीवीसी की फुल फॉर्म हो गया पॉलीवाइनिल क्लोराइड। इसके बाद क्रॉस लिंकेड प्लोसी होता है। रेंज को वो 7 रंगों के तरंगों में बांटा जा सकता है। जैसे टैकोमीटर, टैकोमीटर को आपसे पूछा जाएगा टैकोमीटर क्या होता है, आरपीएम को मापते हैं। एनियोमीटर जो हवा की गति को मापते हैं। देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है गाइस। आप जो भी इस वीडियो को देख रहे हो लाइक अवश्य करना और शेयर और सब्सक्राइब ये अवश्य करना ना भूले। शेयर करोगे आप जैसे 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 मेरा मनोभावना बढ़ेगी, यानी मेरा मन करेगा हाँ गाइस अच्छा लग रहा है, मैंने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बनाए हैं ये देखो हम आपके लिए कर रहे हैं गाइस। जो आप जैसे जैसे आप इसको शेयर करोगे, आप इनको पढ़ोगे, पढ़कर आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे, आप भी नौकरी लग जाओगे। इसी प्रकार आप पढ़ते रहना और इसे शेयर और लाइक अवश्य कर देना। शेयर लाइक हमेशा और सब्सक्राइब अवश्य कर देना, ठीक है। ये जैसे हम आपको फिर बायोलॉजी आते हैं, इसमें तीनों सब्जेक्ट हम एक्स्ट्रा पढ़ाएंगे, लेकिन हम आपको थोड़ा थोड़ा बता रहे हैं कि फिजिक्स में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। अब बायोलॉजी आ गया, देख बायोलॉजी की फुल फॉर्म क्या है, बायो माने लिविंग बींग, लॉजी माने टू स्टडी, यानी ये जो बायोलॉजी होता है जो अर्थ जो पृथ्वी के बाहरी जीव होते हैं, जैसे पृथ्वी हमारे उसके बाहर की जीव होते हैं, जंतु का अध्ययन करता है, उसे अपन क्या कहते हैं, बायोलॉजी। आपसे ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछेगा बायोलॉजी किसे कहते हैं, नहीं, पृथ्वी के बाहरी जीव को, जंतुओं को अध्ययन किया जाता है, उसे अपन जैसे हार्ट, स्टडी ऑफ हार्ट, जैसे स्टडी ऑफ हार्ट, हृदय के अध्ययन को क्या कहते हैं, कार्डियोलॉजी। इसी प्रकार ये स्किन की मतलब त्वचा के अध्ययन को क्या कहते हैं, ये कहते हैं डेरोमोटोलॉजी, डेरोमोटोलॉजी। देखो ये बायोलॉजी के कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं। मैंगो का बायोलॉजी में नाम क्या कहते हैं, मैंगो फायरा। अब ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। आम होता है उसका बायोलॉजी नाम क्या है, मैंगो फेरा, इमोडाइस। देखो ये छोटे छोटे बहुत क्वेश्चन आ जाते हैं। अब मैंगो में मध्यकालीन होता है, इसे मैस क्रॉप खाया जाता है। पोमोलॉजी जैसे अब फ्रूट यानी फलों के अध्ययन को क्या कहते हैं, पोमोलॉजी। देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखो हम आपके एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और दिखा रहे हैं हम आपको, जो पोमोलॉजी, जैसे हम आपको एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये देखो आप अंडरलाइन कर लेना, फ्रूट स्टडी ऑफ फ्रूटी पोमोलॉजी, स्टडी ऑफ फ्रूटी पोमोलॉजी। ये जो फ्रूट होते हैं जो यानी फलों के अध्ययन को अपन क्या कहते हैं, पोमोलॉजी। क्या कहते हैं, पोमोलॉजी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, ये आप नोट्स के आप जैसे आप इसे नोट्स भी कर सकते हैं। अब एक नोट्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, पादप जगत को जिसे भागों में बांटा जाता है, फूल जिसमें फूल आएगा उसी फ्रूट कहते हैं। जिस पौधे में बीज को खाया जाता है इसे हमें एंड क्रॉप भी कहते हैं, एंड स्प्रेन भी कहते हैं। बीज जैसे अपन कई जिन पौधों में बीज को खाया जाता है, जैसे कई पौधे ऐसे होते हैं जो बीज, जैसे अपन देखते हैं बादाम होते हैं, ये बीज है,
नहीं समझे। किशमिश हो गया, बीज, बीज कई में बीज खाए जाते हैं, आपको छोड़ दो, उसे क्या कहते हैं अपन, एंडोक्रॉपी। भ्रूण पोषण, जैसे नारियल में जो लिक्विड होता है वह लिक्विड को एंडोस्प्रेन होता है। जैसे अपन पास नारियल होता है, अपन ऊपर का छिलका कोई खाते हैं, नहीं खाते ना, ये उसको नहीं खा सकते। और जो अंदर जो नारियल का जो लिक्विड है, उस लिक्विड को अपन खाते हैं, ठीक है, जो बाद में सॉलिड बन जाता है, इसी लिक्विड दोनों खाए जाते हैं। हाय गाइस, इसमें देखो अब आपको फूलों की खेती करने को अपन क्या कहते हैं, फ्लोरिकल्चर। कई बार क्वेश्चन आ जाता है वर्टिकल्चर, अंगूर की खेती करने का अध्ययन को क्या कहते हैं, वर्टिकल्चर। हनी बी का पालन करने को क्या कहते हैं, एपीकल्चर। दुनिया की सबसे मीठी शुगर जो फ्रूट डी होता है, फ्रक्टोज डी होता है। दुनिया का सबसे मीठा शुगर होता है फ्रक्टोज डी, जो शहद में मिलता है। देखो शहद होता है, इसमें भी क्या होता है, फ्रक्टोज डी होता है, जो शहद में मिलती है। हनी वी कैन सी यूज पैरामैग्नेटिक किरणें। कीटे पतंगों में इंसेक्ट इम्पेयर्ड आइज होता है, जो बॉडी के हिस्सों से लगाया जाता है। आलू के प्रजनन अंग भी जो आइस कहलाते हैं। देखो ये बायोलॉजी के क्वेश्चन आ जाते हैं अपने पास। फिर हम आपको तीनों सब्जेक्ट पढ़ाएंगे। देखो ये आ जाता है यूरेटिल पराबैंगनी किरणें, अल्ट्रावॉयलेट बैंगनी किरणें, ABC होती है, जो उससे सबसे डेंजर होती है पराबैंगनी किरणें, ओजोन परत के ऊपर होता है। इसी प्रकार हम आपको धीरे धीरे जैसे अब ये तो इम्पोर्टेंट की जैसे SSC CGL में भी आते हैं क्वेश्चन, रेलवे में भी आते हैं, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। रेशम के कीड़ों को पालना साइटोसेल कहते हैं, नहीं समझे, रेशम के कीड़ों को पालना। मनुष्य की कोशिका में 4 थिंग्स होते हैं, ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन, ठीक है। देखो हम आपसे सबसे पहले एटम, मोलकस, ये हम आपको बायोलॉजी की जो क्वेश्चन आपको पढ़ाएंगे। इसी प्रकार हम आपको गाइस देखो सबसे पहले हम बायोलॉजी की, ये चल रहा है सब कुछ बायोलॉजी है। इसी प्रकार हम सबसे पहले मैं आपसे ये सोच कह रहा हूँ कि आपको सबसे पहले मैं बायोलॉजी न पढ़ाकर आपको मैं भौतिक विज्ञान पढ़ाऊँ। देखो भौतिक विज्ञान के जो क्वेश्चन आ जाते हैं सबसे ज़्यादा, देखो साइंस में देखा, वैसे तो बायोलॉजी के बहुत क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि बायोलॉजी का मैटर है, थोड़ा बड़ा मैटर है, इसीलिए हम इसको बाद में, इसके क्वेश्चन हमको बाद में पढ़ाएंगे। सबसे पहले हम आपको फिजिक्स पढ़ाते हैं। देखो फिजिक्स के क्वेश्चन भी बहुत आते हैं। देखो गाइस फिजिक्स के में क्या है कि मैंने इसमें नीचे नहीं यार, इसमें तो बायोलॉजी है। देखो फिजिक्स की वो दूसरी PDF है। हाय गाइस, मैं आपको यहाँ तक पढ़ाऊँगा, और फिजिक्स वाली जो दूसरी है, जो मैंने दूसरे नोट्स बनाए हैं, उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और तीनों सब्जेक्ट अलग अलग है। हम आपको नेक्स्ट क्लास में आपको अवश्य वो क्लास ज़रूर दिखाएंगे। लाइक और शेयर अवश्य करना स्टूडेंट, भूले ना। ओके, गुड नाइट, गुड मॉर्निंग, ओके बाय।